Hello everyone, welcome back to Pubi Nursing Classes and I hope you all are doing very well. So in last class मैंने सोचा that we have completed the valves of the heart. So साथ ही साथ में हम heart sounds को भी जो है complete कर लेंगे because recently हमने valves जो है वो complete किए हैं. So आज का हमारा main topic है the heart sounds. So सभी को पता है heart sounds जो है mainly हम दो प्रकार के हार्ट साउंड सुनते हैं जब भी हम स्टेथो से सुनते हैं और हमारी हार्ट साउंड्स जो है वो हर एक बीट के साथ हमें क्या है सुनाई देती है. सो नॉर्मली जो है हार्ट साउंड लब लब डब ये साउंड्स जो है हार्ट की सुनने को मिलती हैं. लेकिन आज हम इस टॉपिक में कंप्लीट कर लेंगे अच्छे से हम लर्न कर लेंगे दैट क्या होती है नॉर्मल हार्ट साउंड्स एंड क्या होती है एबनॉर्मल हार्ट साउंड्स. चलिए सबसे पहले नॉर्मल हार्ट साउंड जो कि सभी को पता है लब एंड डब जिनका नाम होता है S1 एंड S2. सो नॉर्मल हार्ट साउंड्स में हमारी आ जाती है फर्स्ट वन इज S1 जिसे फर्स्ट हार्ट साउंड एंड लब भी कहते हैं. चलिए अब जो मेडिकल स्टूडेंट्स हैं जो कार्डियक सिस्टम पढ़ रहे हैं उनको ये पता होना चाहिए दैट S1 जो है वो कब सुनाई देती है कौन से मैकेनिज्म एक्शन पे सुनाई देती है. सो कब हमारी लब साउंड प्रोड्यूस होती है क्लोजर ऑफ ए बी वॉल्स. लास्ट क्लास में हमने कंप्लीट किया है व्हाट आर ए बी वॉल्स राइट एंड लेफ्ट ए बी वॉल्व ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड को हम मिट्रल वॉल्व भी कहते हैं. सो दे आर ए बी वॉल्व जिसके क्लोजर से हमें कौन सी साउंड सुनाई देती है लब साउंड. नाउ द सेकंड वन इज the second heart sound S2 which is also normal heart sound and which is dub love and dub. Okay, S2 हमें कब सुनाई देती है at the closure of semilunar valves. ठीक है कौन से हुए semilunar लास्ट क्लास जाके देखिए. Pulmonary and aortic valves are called as semilunar valves. So love and dub clear है सबको कब जनरेट होती हैं. The first heart sound which is also called as love and that is S1. So it generate at the closure of AV valves and S2 second heart sound जिसे हम dub कहते हैं it generate during the closure of semilunar valve that are the pulmonary and aortic valve. All clear? चलिए अब हमने नेक्स्ट मेन देखना है व्हाट आर द एबनॉर्मल साउंड जो एक्चुअल्स में नहीं होनी चाहिए. क्लियर? S3 एंड S4 बहुत इजी है S1 S2 S3 एंड S4. चलिए अब ये याद रखना है हमने it is S3 is third heart sound S4 is fourth heart sound. Now what is S3? S3 is called as ventricular gallop. S4 is called as atrial gallop. अब थोड़ा सा हम देख लेते हैं. S3 ventricular gallop is it correspond to early ventricular filling that is passive filling when mitral valves open. It is often associated with heart failure. MCQ कौन सी heart sound जो है heart failure को दिखाती है that is S3 ventricular gallop. It correspond to early filling of किसका अर्ली वेंट्रिकुलर फीलिंग जिसे हम पैसिव फीलिंग भी कहेंगे. सो नेक्स्ट वन इज S4 फोर्थ हार्ट साउंड एंड इसे हम एट्रियल गैलोप भी कहते हैं. व्हाट इज एट्रियल गैलोप? जब हमारा S1 जो कंट्रैक्शन शुरू होती है उससे पहले ही हमारा जो है एट्रियल S4 साउंड सुनाई देती है एट्रियल गैलोप. सो this is all about the heart sounds. Very beautiful topic and very impressive and बहुत important है क्योंकि हम इसको skip कर जाते हैं and सिर्फ इतना ही हम जान पाते हैं that there are two sounds love and dub and even closure. This also sometimes student forget भूल जाते हैं that कब हमारी लव एंड डब साउंड्स में वो जनरेट होती है. सो सभी बच्चों के लिए टॉपिक बहुत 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 ही हेल्पफुल रहेगा. Stay connected with Purvi Nursing classes. Many more videos are coming to you. Thank you. Have a nice day. Subscribe the channel.